अरे ये रही आयन की बाइक। एक काम करता हूँ, पापा का हॉस्पिटल इससे लेकर चलता हूँ। पहले कॉल लगा कर देखता हूँ। फोन काट दिया यार, दोबारा लगाऊं। जो साँझ ख्वाब क्या यार बार बार परेशान कर रहा है। फिर काट दिया यार। एक काम करता हूँ, दोबारा लगा कर देखता हूँ। के आज रो क्या कह रही है इसकी, सुनता हूँ। अयान भाई अपनी बाइक दे दो, पापा को हॉस्पिटल लेके जाना है। मेरी गाड़ी तो सर्विस पे गई है। सर्विस पे गई हुई है, चलो ठीक है। के रात जा अपनी गाड़ी सबको कोई दूंगा, मेरी गाड़ी पर्सनल है। शहर में पल के चित अरे अयान भाई क्या हो गया, ऐसे उदास क्यों खड़े हो? दीपांशु भाई जी, बाइक बिक रही है। तुम्हें तो पता ही है मुझे बाइक चलाने का कितना शौक है, लेकिन वो पैसे ज़्यादा मांग रहा है। मेरे पास पैसे है नहीं, थोड़े से आप दे दो। बस इतनी सी बात, अभी रुको। ये लो पैसे, और कम पड़े चलेंगे हरदम तो ये मेरा फोन भेज देना, ठीक है?